ये देखो ये सब दिख रहा है ग्रीन ग्रीन बड़े बड़े, ये फल नहीं तोते हैं रात में इतने। मेरे को भी लेना था कैमरे में, फिर मैं बोलूँगा इसका। तो ये देखिए अभी रात का टाइम है, 10:30 हो रहा है। हम लोग आए पेड़ 4-5 पेड़ है और चारों पेड़ पर ना पूरे पैरेट जो तोता है ना बैठे हुए ग्रीन ग्रीन पे, तो बड़ा अच्छा लग रहा है। वो चलो तो देखते हैं, रात का टाइम है लेकिन पता नहीं चला। उस पेड़ में भी देख ना सामने ऐसे कर